व्हाट्सअप गाइस, आप सभी का स्वागत है एंडी ब्लॉगर्स में। तो आज का हमारा प्लान है सीतामढ़ी जाने का, जो कि अनूपपुर से 50 किलोमीटर दूर में है। तो आइए लेके चलते हैं आपको। Adelante. Déjame. Adelante. हैं और पानी पिएंगे, बहुत प्यास लगी थी यार। सीतामढ़ी जाएंगे तो हम सीतामढ़ी पहुंच चुके हैं। बहुत ही अच्छा नज़ारा है। आप अपने फैमिली के साथ और दोस्तों के साथ ज़रूर आइए, विज़िट कीजिए। और यहाँ जैसे कि पिकनिक भी आप बना सकते हैं। बहुत ही अच्छा व्यू है, आप देख सकते हैं। चाहे देखिए, खत्म करते हैं। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में अपडेट के साथ। और वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें।